अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग। टुडे इज़ अनदर संडे राइड और हम मरी की तरफ निकल पड़े हैं। माशाल्लाह आज काफ़ी बाइकर्स आए हुए हैं। ऑल्दो गर्मी काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि मौसम जो है वो क्लाउडी है और बारिश वाला सीन नहीं है, तो इसलिए बाइकर्स काफ़ी आए हुए हैं। क्या हाल है भाई।